नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रीशियन एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एएलपी अर्थात असिस्टेंट लोको पायलट के होने वाले एग्जाम सीबीटी 2 के इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के प्रीवियस ईयर के पेपर को सॉल्व करेंगे। ये पेपर एएलपी एग्जाम के साथ साथ सभी टेक्निकल एग्जाम जैसे यूपीपीसीएल, टीजी2, यूपीआरबीएनएल, डीएमआरसी के प्रिपरेशन के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। तो क्वेश्चन को एंड तक देखें। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी तरल रोधक की एक श्रेणी है? जिसका राइट आंसर है ट्रांसफार्मर तेल। दोस्तों, ट्रांसफार्मर ऑयल का उपयोग ट्रांसफार्मर में उच्च वोल्टता के संधारित्रों में, उच्च वोल्टता के स्विच एवं सर्किट ब्रेकरों आदि में किया जाता है। ट्रांसफार्मर ऑयल का इंसुलेशन का गुण उच्चतम होता है। यह कोरोना को कम करता है, आर्किंग को रोकता है और शीतलन का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, आरएमएस और एसी के औसत मूल्य के अनुपात को कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है फॉर्म फैक्टर अर्थात फॉर्म घटक। दोस्तों, एसी के आरएमएस मान और औसत मान के अनुपात को फॉर्म फैक्टर कहा जाता है। दोस्तों, फॉर्म फैक्टर का उपयोग अल्टरनेटर में और ट्रांसफार्मर में ईएमएफ को ज्ञात करने के लिए किया जाता है। फॉर्म फैक्टर का मान 1.11 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटर कन्वर्टर सेट एक मोटर और एक जनरेटर से बनाया गया समग्र उपकरण है जिसे युग्मित अर्थात कपल किया जाता है। जिसका राइट आंसर है विद्युत और यांत्रिक तरीके से। अगला क्वेश्चन है, डीसी शंट मोटर के 3 पॉइंट स्टार्टर में निम्नलिखित में से कौन से भाग में विद्युत चुंबक होता है जिसे फील्ड करंट द्वारा चुंबकीय मैग्नेटाइज किया जाता है? जिसका राइट आंसर है नो वोल्ट कुंडली। दोस्तों, एनवीसी अर्थात नो वोल्ट कुंडली एक इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है जो मोटर के फील्ड वाइंडिंग की करंट से मैग्नेटाइज होता है। अगला क्वेश्चन है, जब बिजली सामान्य मात्रा में अलग अलग इलेक्ट्रोलाइट के माध्यम से पारित होती है तो इलेक्ट्रोड पर उत्पन्न होने वाले विभिन्न तत्वों की मात्रा उसकी रासायनिक तुल्यता के अनुपात में होती है। यह किसमें वर्णित है? जिसका राइट आंसर है फैराडे के दूसरे नियम में। दोस्तों, फैराडे के दूसरे नियम के अनुसार किसी बंद परिपथ में उत्पन्न ईएमएफ उस परिपथ से होकर प्रभावित चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की दर के बराबर होती है। इस सिद्धांत की खोज माइकल फैराडे ने 1831 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रल पॉइंट को अर्थ इलेक्ट्रोड से जोड़ने वाले कंडक्टर को क्या कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है अर्थ सप्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पोल से दूसरे पोल के प्रभाव से गुजरने पर आर्मेचर के करंट में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है कम्यूटेशन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्यम वोल्टता स्थापना प्रणाली के लिए वोल्टेज कितना होता है? जिसका राइट आंसर है मध्यम वोल्टता स्थापना प्रणाली के लिए वोल्टेज 125 वोल्ट से अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में प्रयुक्त ट्रांजिस्टर एक होता है। जिसका राइट आंसर है दीर्घ आयु उपकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑटो ट्रांसफार्मर आमतौर पर किस बिंदु पर टैप किए जाते हैं ताकि उचित आरंभिक टॉर्क आवश्यकता के लिए इन वोल्टेज पर समायोजित किया जा सके? जिसका राइट आंसर है ऑटो ट्रांसफार्मर 50% और 60% और 80% पर टैपिंग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
कोरोना का प्रभाव घटाया जा सकता है? जिसका राइट आंसर है निर्वाहक कंडक्टर के बीच के अंतर को बढ़ाकर। अगला क्वेश्चन है, जमीन में आपूर्ति प्रणाली के गैप करंट ले जाने वाले भागों को जोड़ने को के रूप में जाना जाता है? जिसका राइट आंसर है अर्थिंग के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिणावर्त दिशा में करंट के प्रभाव के कारण मेष में प्रतिरोधी बूंदें के रूप में ली जानी चाहिए? जिसका राइट आंसर है पॉजिटिव बूंदों के रूप में ली जानी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, एक स्वचालित वोल्टेज नियामक रेगुलेटर एक ट्रांसफार्मर है जिसमें मुख्य ऑटो ट्रांसफार्मर और होता है? जिसका राइट आंसर है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। अगला क्वेश्चन है, स्लॉट में से और स्लॉट के बाहर से गुजरने वाली लंबी विद्युत रोधी तार आर्मेचर बाइंडिंग में उपयोग होने वाले शब्द की परिभाषा है? जिसका राइट आंसर है चालक अर्थात कंडक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पीएन जंक्शन के पी टर्मिनल वोल्टेज के निगेटिव किनारों से जुड़ा हुआ होता है और एन टर्मिनल बैटरी के पॉजिटिव किनारों से जुड़ा हुआ होता है तो इसे कहते हैं? जिसका राइट आंसर है उल्टा झुकाव अर्थात रिवर्स वाइसिंग। अगला क्वेश्चन है, एक पदार्थ के एक इकाई घन के विपरीत तरफों के बीच पारित होने पर करंट में पैदा हुए प्रतिरोध को के रूप में परिभाषित किया जाता है? जिसका राइट आंसर है पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध। अगला क्वेश्चन है, एक छोटे आकार के ट्रांसफार्मर जिसकी ऊर्जा शक्ति कम होती है और 250 वोल्ट पर काम कर सकता है उसे कहते हैं? जिसका राइट आंसर है सिंगल फेज ट्रांसफार्मर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वोल्टेज पर होता है? जिसका राइट आंसर है कोरोना वोल्टेज पर ब्रेकडाउन वोल्टेज से कम होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य संचालित आधारित अल्टरनेटर का एक प्रकार है? जिसका राइट आंसर है ऑयल इंजन अल्टरनेटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनरेटरों में से किस में कुंडली के दो भागों में बांटा गया है? जिसका राइट आंसर है कंपाउंड वाउंड जनरेटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जनरेटर में फील्ड और आर्मेचर के कारण पैदा होने वाले ओमिक ड्रॉप के कारण टर्मिनल वोल्टेज पारित ईएमएफ से कम होता है? जिसका राइट आंसर है सीरीज जनरेटर में। अगला क्वेश्चन है, यदि आर्मेचर को शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट कर दिया जाता है तो यूनिवर्सल मोटर में होता है? जिसका राइट आंसर है भारी स्पार्किंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माध्यमिक वेस्टर्न अर्थात सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज गिरावट उत्पन्न होते हैं तो माध्यमिक वेस्टर्न सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्मिनल वोल्टेज में गिरावट का कारण बनती है जबकि प्राइमरी वोल्टेज स्थिर रहती है। नो लोड से फुल लोड तक सेकेंडरी वोल्टेज में होने वाली गिरावट को क्या कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है ट्रांसफार्मर नियमन अर्थात ट्रांसफार्मर रेगुलेशन। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के मल्टीमीटर्स में एक मीटर गति व्यवस्था, मीटर मूवमेंट मैकेनिज्म और एक आंशिक स्केल, कैलिब्रेटेड स्केल और एक संकेतक पॉइंटर होता है? जिसका राइट आंसर है एनालॉग मल्टीमीटर।
अगला क्वेश्चन है, डायोड के कार्य करने की क्षमता निम्नलिखित विकल्पों में से किस पर निर्भर करती है? जिसका राइट आंसर है तापमान के प्रभाव पर। अगला क्वेश्चन है, आर्मेचर बाइंडिंग को निम्नलिखित में से कौन से विकल्प से आर्मेचर कोर के सही आकार और माप में वाइंडिंग की जाती है? जिसका राइट आंसर है एनामेल्ड तांबे की तार से। अगला क्वेश्चन है, अर्थ इलेक्ट्रोड से जुड़ी तारों को कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है अर्थ लीड कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत तारों और केबलों को इस्तेमाल किए जाने वाली संवाहक सामग्री है? जिसका राइट आंसर है तांबा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ इसके माध्यम से बिजली के प्रभाव को रोका जा सकता है? जिसका राइट आंसर है विद्युत रोधी सामग्री का उपयोग करके विद्युत प्रभाव को रोका जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फ्रीक्वेंसी मीटर का एक प्रकार है? जिसका राइट आंसर है इलेक्ट्रोडायनामिक फ्रीक्वेंसी मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से प्रतिरोधकों के कार्य को पहचानें। जिसका राइट आंसर है करंट के प्रभाव को रोकना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सजावटी लाइनों में छिद्रान्वेषण फॉल्ट फाइंडिंग तकनीकी है? जिसका राइट आंसर है टेस्टिंग लैंप के साथ सॉकेट में सप्लाई की जांच करना। अगला क्वेश्चन है, वह वाइंडिंग जो कम्यूटेटर के किनारे से देखने पर वामावर्त दिशा में अग्रेसित होता है उसे क्या कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है रेट्रोग्रेसिव वाइंडिंग। अगला क्वेश्चन है, एससीआर एक तरह का थायरिस्टर है जो एक 4 परतदार ठोस स्थिति उपकरण है जिसमें टर्न ऑन विशेषताएं होती हैं जो किसके द्वारा बाहरी रूप से नियंत्रित की जा सकती हैं? जिसका राइट आंसर है वोल्टेज या करंट द्वारा बाहरी रूप से नियंत्रित की जा सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, एक ट्रांसफार्मर में धारा में वृद्धि या गिरावट के अनुरूप वोल्टेज उच्च से निम्न या निम्न से उच्च हो सकता है। यदि वोल्टेज बढ़ता है तो इसे कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है स्टेप अप ट्रांसफार्मर अर्थात ऊंचाई परिवर्तक। अगला क्वेश्चन है, ट्रांजिस्टर कम तापमान और 80 डिग्री सेल्सियस से अधिक पर कार्य कर सकते हैं जब तक कि वे लगभग निर्वाहक नहीं बन जाते। इस घटना को किस रूप में जाना जाता है? जिसका राइट आंसर है थर्मल रनवे के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, एसी पर डीसी मोटर चलाने के लिए आवश्यक परिवर्तनों की पहचान करें। जिसका राइट आंसर है कम्यूटेशन का उन्मूलन। अगला क्वेश्चन है, जब भी प्रकाश की किरणें एक अपारदर्शी माध्यम पर टकराती हैं वे सभी दिशाओं में बिखर जाती हैं। इस घटना को क्या कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है प्रकाश का प्रसार। अगला क्वेश्चन है, जिस विधि में पोलों की संख्या पर ध्यान दिए बिना आर्मेचर कुंडली को समानांतर पथों में विभाजित किया जाता है उसे कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है लैप वाइंडिंग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि रोटर और स्टेटर के घूमते चुंबकीय क्षेत्र को समान गति से घुमाया जाता है तो मोटर होता है? जिसका राइट आंसर है तुल्यकाली
अर्थात सिंक्रोनस मोटर। अगला क्वेश्चन है, किसी भी क्षण पर अल्टरनेटिंग क्वांटिटी वोल्टेज या करंट की परिभाषा को कहा जाता है? जिसका राइट आंसर है तुल्यकालिक मूल्य। अगला क्वेश्चन है, यदि एक तुल्यकालिक मोटर सामान्य उद्दीपन के साथ चल रही है तो लोड बढ़ाने पर परिणाम पर क्या होगा? जिसका राइट आंसर है आर्मेचर धारा में वृद्धि तथा शक्ति घटक में कमी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन से यंत्र का उपयोग किया जाता है? जिसका राइट आंसर है एनर्जी मीटर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जनरेटर और ओम मीटर का संयोजन है? जिसका राइट आंसर है मेगर। अगला क्वेश्चन है, बाएं हाथ के अंगूठे, तर्जनी उंगली और मध्य उंगली को तीनों दिशाओं में विस्तारित किया जाता है जो एक दूसरे के लंबवत होती हैं और कंडक्टर के फील्ड करंट की दिशा और गति की दिशा को दर्शाती हैं। यह किस में बताया गया है? जिसका राइट आंसर है फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में। अगला क्वेश्चन है, इंसुलेटिंग तरल पदार्थों को 3 श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है। उनमें से ट्रांसफार्मर तेल को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? जिसका राइट आंसर है खनिज इंसुलेटिंग तेल। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की वाइंडिंग में कुंडलन की शुरुआत और समाप्ति किनारे कम्यूटेटर सेगमेंट की दूरी पर जुड़े होते हैं? जिसका राइट आंसर है सिंप्लेक्स वेव बाइंडिंग। अगला क्वेश्चन है, यूजेटी में एन क्षेत्र उतनी देर तक वोल्टेज विभाजक के रूप में कार्य करता है जब तक कि एमीटर क्षेत्र में एमीटर करंट की मात्रा है। जिसका राइट आंसर है शून्य मूल्य है। अगला क्वेश्चन है, सुरक्षित उपकरणों के लिए एक पेपर से बने अवरोधी इंसुलेटर का अधिकतम कार्यकारी तापमान होता है। जिसका राइट आंसर है 90 डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन है, एक रोटरी कन्वर्टर किस प्रकार के कन्वर्टरों के अंतर्गत वर्गीकृत है? जिसका राइट आंसर है सिंगल फेज या 3 फेज प्रकार के रोटरी कन्वर्टर। अगला क्वेश्चन है, जनरेटर के आर्मेचर कोर में लेमिनेशन की मोटाई कितनी होती है? जिसका राइट आंसर है 0.35 मिलीमीटर से 0.5 मिलीमीटर तक। अगला क्वेश्चन है, लाइटों और पंखों के लिए 250 वोल्ट तक ईएमएफ उत्पन्न करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले छोटे अल्टरनेटर सामान्यतः होते हैं। जिसका राइट आंसर है सिंगल फेज अल्टरनेटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लचीला प्लास्टिक और स्टिक के कवर की गई तार के माध्यम से पेंडेंट लैंप को इंस्टॉलेशन के साथ जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है? जिसका राइट आंसर है सीलिंग रोज। अगला क्वेश्चन है, रोटर के सरल और मजबूत निर्माण के कार्य और क्योंकि वे लगभग अटूट हैं, किस प्रकार के इंडक्शन मोटर का आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है? जिसका राइट आंसर है स्क्विरल केज रोटर। अगला क्वेश्चन है, 2 इलेक्ट्रोड वाले वाल्व को कहते हैं? जिसका राइट आंसर है 2 इलेक्ट्रोड वाले वाल्व को डायोड कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है, एक लूप के आसपास के सभी वोल्टेजों का योग शून्य के बराबर होता है, इस घटना को कहते हैं। जिसका राइट आंसर है किरचॉफ का दूसरा नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर में प्रारंभिक टॉर्क के कारण कम होता है। जिसका राइट आंसर है उच्च प्रारंभिक करंट और उच्च प्रारंभिक ऊर्जा घटक के कारण कम होता है। अगला क्वेश्चन है, वाइंडिंग जिसमें कॉइल के दो किनारों के बीच की दूरी फुल पिच वाइंडिंग से कम होती है उसे कहते हैं। जिसका राइट आंसर है शॉर्ट पिच वाइंडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि करंट का मान लगातार एक क्षण से दूसरे क्षण परिवर्तित होती है तो इसे कहा जाता है। जिसका राइट आंसर है अल्टरनेटिंग करंट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय मैग्नेटाइजिंग बल के पीछे फ्लक्स घनत्व की लैगिंग को कहा जाता है। जिसका राइट आंसर है हिस्टैरिसीस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक मर्क्यूरिक पेपर लैंप से भरा होता है। जिसका राइट आंसर है मर्क्यूरिक पारा वेपर से भरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मोटरों की गति को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है। जिसका राइट आंसर है अर्धचालक उपकरण अर्थात सेमीकंडक्टर डिवाइस। अगला क्वेश्चन है, सिंक्रोनस मोटर को सप्लाई के दो स्रोतों की आवश्यकता होती है। आर्मेचर को चलाने के लिए, बिजली की आपूर्ति के लिए एसी स्रोत और जिसका राइट आंसर है एसी स्रोत और फील्ड की उत्तेजित करने के लिए डीसी स्रोत की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो या दो से अधिक कोशिकाओं सेलों के एक समूह को कहा जाता है। जिसका राइट आंसर है बैटरी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसको ग्राइंडिंग करके टेपों को पुनः तेज किया जाता है। जिसका राइट आंसर है फ्लूट्स को अर्थात बांसुरी को गर्म करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान किसी भी इलेक्ट्रोड में से निकले पदार्थ का द्रव्यमान पारित होने वाली बिजली की मात्रा के अनुपात में होता है। इसे किसने कहा था। जिसका राइट आंसर है यह नियम फैराडे का पहला नियम है। अगला क्वेश्चन है, जब आर्मेचर एक चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तो कंडक्टर बल की रेखाओं में कटौती करके उसमें एक ईएमएफ को प्रेरित करता है जो लागू ईएमएफ का विरोध करता है। इसे किस रूप में जाना जाता है। जिसका राइट आंसर है इसे बैक ईएमएफ के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, घरेलू या औद्योगिक बिजली की स्थापना की बिजली खपत किलोवाट घंटे में को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन से एनर्जी मीटर का इस्तेमाल किया जाता है। जिसका राइट आंसर है सिंगल फेज एनर्जी मीटर का इस्तेमाल। अगला क्वेश्चन है, स्टेटर फ्लक्स के घूमने की गति को कहा जाता है। जिसका राइट आंसर है स्टेटर फ्लक्स के घूमने की गति को तुल्यकालिक गति कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापमान में प्रति डिग्री वृद्धि के साथ प्रतिरोध में वृद्धि और मूल प्रतिरोध के अनुपात को कहा जाता है। जिसका राइट आंसर है प्रतिरोध का तापमान गुणांक। अगला क्वेश्चन है, डीसी सप्लाई को एसी में परिवर्तित करने के लिए उपयोग किए जाने वाले वोल्टेज को कहा जाता है। जिसका राइट आंसर है इन्वर्टर कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन है, एक स्टैटिक इन्वर्टर एक कम आवृत्ति ऑसिलेटर है जो किसके साथ जुड़ा होता है? जिसका राइट आंसर है एम्पलीफायर के साथ जुड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से एक ठोस इंसुलेटिंग सामग्री है? जिसका राइट आंसर है रबड़। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल इलेक्ट्रीशियन एजुकेशन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर रोज की पब्लिश होने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और दोस्तों, इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप अपना व्हाट्सएप नंबर हमारे कमेंट बॉक्स में दें। हम इस वीडियो के पीडीएफ के साथ साथ एग्ज़ाम संबंधित सभी नोट्स और प्रीवियस पेपर प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं कल एक नए वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।